बिना एसी पंखा भाई साहब इतनी हवा ऐसी से भी नहीं मिलेगी। एक बार आके देखिए आप, है ना, हवा मिल रहा, सुकून मिल रहा बैठने में, है ना। ये मैं हूँ नरेश रावत। अभी मैं मौजूद हूँ चंबा ऋषिकेश मार्ग पर। यहाँ पर आप मेरे पीछे देख रहे हैं हाईवे पहाड़ी तड़का। ये जो हाईवे पहाड़ी तड़का इन्होंने तैयार किया है, ये बम्बू, पूरा बम्बू से तैयार किया हुआ है। तो काफ़ी ये आकर्षक है और इसके अंदर जब हम जाएंगे तो काफ़ी इसके अंदर ठंडा महसूस हो रहा है और काफ़ी ठंडा यहाँ पर है। जैसे कि हमारे यात्री लोग आएंगे उनके लिए ये जगह काफ़ी परफेक्ट है और काफ़ी यहाँ पे इसको हम ये कह सकते हैं कि ये आप देख सकते हैं। कैमरामैन से कहूँगा पूरा दिखाने की कोशिश करें। और यहाँ पे कुछ भाई लोग यहाँ पे खाना खा रहे हैं, तो चलिए इनसे पूछते हैं इनको कैसा यहाँ पे टेस्ट लग रहा है। भाई साहब आप कहाँ से हैं? टिहरी गढ़वाल। कैसा लग रहा है आपको? नूडल खा रहे हैं यहाँ पे? बढ़िया है। अच्छा है ना, स्वाद बढ़िया है, मजा आ रहा है ना? हाँ हाँ। तो आपने क्या लिया यहाँ पे? चाउमीन। कैसा लगा आपका यहाँ का? स्पाइसी बढ़िया है ना? ऐसे तो नहीं बोल रहे कैमरा पे? नहीं, सहारनपुर से अच्छी लगी। अच्छा है ना। और आप कहाँ से हैं? सहारनपुर से। अच्छा, और अभी चाय पी रहे हो, कैसी लग रही चाय? बहुत बढ़िया। चलो जानते हैं जो यहाँ के ऑनर हैं हमारे, काफ़ी ये परिचित हमारे भाई हैं। इन्होंने इनके रिक्वेस्ट पर आज मुझे वीडियो बनानी पड़ी। तो पहले तो भाई साहब आपको बहुत बहुत बधाई एवं शुभकामनाएं। तो आपने कब क्या दिमाग में यहाँ पे इस प्रकार से ये बम्बू से तैयार करके? यार काफ़ी हवा आ रही है, काफ़ी सुकून मिल रहा है बैठने में, एकदम आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है। हाँ, ये कैसे दिमाग में आया कि मैं ऐसा बनाऊंगा, ऐसे मैं इसमें क्या रेसिपी आपकी विशेष खाने में? यहाँ पे जैसे आमतौर जैसे दिल्ली का हाईवे, जैसे देहरादून का गेस्ट आता है, उनको थोड़ा कंफर्टेबल फील होता है, फिर कुछ अलग देखने के में मज़ा आता है, इसलिए मैंने कुछ अलग सोचा। आप देख सकते हैं ये किचन है और किचन के अंदर भाई ये कुछ भी अपने पास स्टॉक नहीं रखते हैं, एकदम फ्रेश खाना बनाते हैं, ताज़ा बनाते हैं। क्योंकि मैंने भी खाया है और काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। और ये सीधे आप जब यहाँ पे रुकेंगे चंबा ऋषिकेश रोड आमसेरा के पास है और आपसे इस प्रकार से नज़र आएगा, ये बम्बू से और काफ़ी चमकदार है बाहर से, और हाईवे पहाड़ी तड़का के नाम से है और काफ़ी स्वादिष्ट खाना है। और पार्किंग के लिए भी यहाँ पे काफ़ी जगह है पार्किंग के लिए। कम से कम यहाँ पे 4-5 गाड़ियाँ तो आ जाती है पार्किंग के लिए। और काफ़ी मतलब हवादार ये होटल है और काफ़ी सुकून मिलेगा बैठने में और खाने में भी। कि गर्मियों में खाने का आनंद वहीं पर आता है जहाँ पर ठंडक ज़्यादा हो। और आप देख सकते हैं नीचे सीधे ये एक गंगा जी है और गंगा जी की ठंडी लहरें यहाँ पे आ रही है और काफ़ी हवा है। आप देख सकते हैं, इसको हवा घर भी कह सकते हैं हम। तो काफ़ी आरामदायक है और आप बड़े आराम से यहाँ पर बैठ के खाना खा सकते हैं। तो बिना एसी पंखा भाई साहब इतनी हवा ऐसी से भी नहीं मिलेगी। एक बार आके देखिए आप, है ना, हवा मिल रहा, सुकून मिल रहा बैठने में, है ना।